जोधपुर में एक चीज सबको फील होती है, हवा में रहता फाइन डस्ट और फिर ओपीडी में एक पैटर्न दिखता है। बाहर जाते ही स्नीजिंग स्टार्ट हो जाती है, नाक ब्लॉक हो जाती है, आंखों में इरिटेशन। इंटरेस्टिंग बात ये है, सेम हवा सबके लिए है पर किसी को कुछ नहीं होता और किसी को इतनी एलर्जी हो जाती है कि रूटीन डिस्टर्ब हो जाता है। इसका मतलब सिर्फ बाहर की प्रॉब्लम नहीं है, ये बॉडी के रिएक्शंस होते हैं उस एनवायरनमेंट के अगेंस्ट। होम्योपैथी में हम इससे रेस्पॉन्स को धीरे धीरे सेटल करने पर काम करते हैं ताकि हर बार बाहर निकलते ही प्रॉब्लम स्टार्ट ना हो। जोधपुर का वेदर चेंज करना मुश्किल है पर उसके इफेक्ट मैनेज करना पॉसिबल है।